सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार। पहली कविता है वक्त। वक्त कहाँ चला जाता है, वक्त कहाँ चला जाता है, रोके नहीं रुकता दोनों हाथों से भी एक भी कतरा वक्त का। रोके नहीं रुकता दोनों हाथों से भी एक भी कतरा वक्त का। उफनती नदी के वेग सा भागता है उम्र का घोड़ा, उफनती नदी के वेग सा भागता है उम्र का घोड़ा, देह पर अपने खुरों के निशान छोड़ता हुआ। वक्त को पकड़ने की सारी कोशिशें, वक्त को पकड़ने की सारी कोशिशें सिद्ध होती हैं वृथा। अनायास ही हाथों में भर जाती है एक अपरिभाषित से रिक्तता। अनायास ही हाथों में भर जाती है एक अपरिभाषित से रिक्तता। जीवन का स्वाद तिक्त हो उठता है, जीवन का स्वाद तिक्त हो उठता है। भुरभुरे मन को जरूरत होती है एक संबल की, भुरभुरे मन को जरूरत होती है एक संबल की। आस्वाद को मीठेपन की, रिक्तता को रंगों की। पर खाली जगह में रंग भरना कौन सिखाता है, पर खाली जगह में रंग भरना कौन सिखाता है। झर झर बहता है मन, झर झर बहता है मन। गड्ढों में जमा पानी जन्म जन्मांतर के व्यवहार तैरते हैं पानी में। गड्ढों में जमा पानी जन्म जन्मांतर के व्यवहार तैरते हैं पानी में। दिखता है अपना अक्स, दिखता है अपना अक्स। उठती हैं तरंगे और अक्स समा जाता है पानी में। उठती हैं तरंगे और अक्स समा जाता है पानी में। पानी को उलीचने की सारी चेष्टाएं हो जाती हैं बेकार, पानी को उलीचने की सारी चेष्टाएं हो जाती हैं बेकार। गहरे पानी में डूबती है नाव जैसे वक्त डूबता जाता है, गहरे पानी में डूबती है नाव जैसे वक्त डूबता जाता है। दूसरी कविता में आपको प्रेम की ओर ले चलता हूं। कविता का शीर्षक है अगहन का प्रेम। अगहन का प्रेम भरा होता है संतुष्टि के आह्लाद से, अगहन का प्रेम भरा होता है संतुष्टि के आह्लाद से। पेट भरे किसी मजदूरन की आश्वस्ति की तरह आने वाले पल से बेखबर, पेट भरे किसी मजदूरन की आश्वस्ति की तरह आने वाले पल से बेखबर। अगहन के प्रेम का सहभागी होता है चांद, धान के खेतों में पकी हुई स्वर्ण बालियों पर चहलकदमी करता हुआ ठहर जाता है कुछ देर नीम के दरख्त से होता हुआ प्रेमिकाओं की छतों पर, कि चांदनी रात में प्रेमियों की आंखों को मिल सके कुछ देर की ठंडक। लंबी प्रतीक्षा और धूमिल होती उम्मीद की नमकीनियत से लाल हुई आंखों को मिल सके शीतलता। लंबी प्रतीक्षा और धूमिल होती उम्मीद की नमकीनियत से लाल हुई आंखों को मिल सके शीतलता। अगहन में गुलाब के पौधों पर, अगहन में गुलाब के पौधों पर आती हैं नई पंखुड़ियां। ठंडी रात की देह पर अभिसार करता है पानी और पंखुड़ियों पर छोड़ जाता है अपने प्रेम चिन्ह। ठंडी रात की देह पर अभिसार करता है पानी और पंखुड़ियों पर छोड़ जाता है अपने प्रेम चिन्ह। उपवन भर जाता है नए सौंदर्य के उपमानों और प्रेम के मादक गंध से। प्रेम मनुष्य की मूल प्रवृत्ति है, प्रेम मनुष्य की मूल प्रवृत्ति है। अगहन मनुष्यों में जगाता है प्रेम, इस दुनिया को बनाता है मौलिक रूप से सुंदर। अगहन का प्रेम भरा होता है आशाओं के असीम सुख से। आशाओं का नन्हा परिंदा मेघ रहित अनंत विस्तार तक पंख पसारे तय करता है प्रेम की निर्द्वंद्व यात्रा और लौट आता है दैहिक सीमाओं की परिधि में पुकारता हुआ प्रेम को विवल। अगहन का प्रेम भरा होता है सूरज के स्वस्थ संकेतों से। अगहन का प्रेम भरा होता है सूरज के स्वस्थ संकेतों से। तुम मुझसे मिलना अगहन की किसी दोपहर में, तुम मुझसे मिलना अगहन की किसी दोपहर में,
जब सूरज कर रहा होगा पश्चिम से उत्तर की यात्रा, जब सूरज कर रहा होगा पश्चिम से उत्तर की यात्रा, जब मिलेंगे हम प्रेम की नहीं, प्रेम में परितोष की बात करेंगे। जब मिलेंगे हम प्रेम की नहीं, प्रेम में परितोष की बातें करेंगे। जैसे अगहन में किसान भूख की नहीं, नए चावल के स्वाद की बात करता है। जैसे अगहन में किसान भूख की नहीं, नए चावल के स्वाद की बात करता है। हम गढ़ेंगे प्रेम की नई कविताएं, हम गढ़ेंगे प्रेम की नई कविताएं, किसी गुलमोहर के नीचे लगी कुर्सियों पर बैठकर। आपको अपनी अगली कविता की ओर ले चलता हूं। कविता का शीर्षक है प्रेम में लौटना। प्रेम में कभी लौटना नहीं होता, प्रेम में कभी लौटना नहीं होता। जैसे नदी नहीं लौटती है पुराने छोड़े घाट पर, जैसे नदी नहीं लौटती है पुराने छोड़े घाट पर। जैसे शाखों से गिरे फूल वापस नहीं लगते, जैसे शाखों से गिरे फूल वापस नहीं लगते। प्रेम का मार्ग एक तरफा होता है, प्रेम का मार्ग एक तरफा होता है, जिसमें कोई अगर लौटे भी तो लौटता है विक्षत, जिसमें कोई अगर लौटे भी तो लौटता है विक्षत। बिना पंख के पंछी की तरह, जहां उड़ने की कोई गुंजाइश नहीं बची होती है, जहां उड़ने की कोई गुंजाइश नहीं बची होती है। प्रेम बस लौटता है, प्रेम बस लौटता है, स्मृतियों की पीठ पर बैठकर हृदय को मुट्ठी में भींचता हुआ। प्रेम बस लौटता है, स्मृतियों की पीठ पर बैठकर हृदय को मुट्ठी में भींचता हुआ। अब प्रेम से आपको जंगल की ओर ले चलता हूं। जंगल का दुख, जंगल की पीड़ा। शीर्षक है जंगल रहा उदास। निशा निशा भर नदियां रोई, जंगल का मन उदास। निशा निशा भर नदियां रोई, जंगल का मन उदास। खुश होने की वजह नहीं थी किंचित पर्वत के पास। किससे अपनी पीड़ा गाए, किसको दुख समझाए, किससे अपनी पीड़ा गाए, किसको दुख समझाए। किसको नदिया अपना समझे, विदीर्ण उर दिखलाए। जल ही जल में जलते जाना, जीवन गहन निश्वास। निशा निशा भर नदियां रोई, जंगल का मन उदास। खुश होने की वजह नहीं थी किंचित पर्वत के पास। कटे पेड़ की करुणा समझे, वन की पीड़ा साझी। सिमट रहा जंगल का जीवन, सुख पर पहरेदारी। छोटे होते जंगल को अब स्वच्छ हवा की आस। निशा निशा भर नदियां रोई, जंगल का मन उदास। खुश होने की वजह नहीं थी किंचित पर्वत के पास। पर्वत टूटे पत्थर बन गए, पर्वत टूटे पत्थर बन गए, पत्थर बन गए धूल। पर्वत की पीड़ा पर्वत सी उजड़ते हैं आमूल। हतप्रभ बहुत है विशालता, हतप्रभ बहुत है विशालता। आश्चर्य का परिहास। निशा निशा भर नदियां रोई, जंगल का मन उदास। खुश होने की वजह नहीं थी किंचित पर्वत के पास। एक और कविता जंगल से ही संबंधित। शीर्षक है जंगल चुप है नदियां चुप। जंगल चुप है नदियां चुप, जंगल चुप है नदियां चुप। चुप है टुंगरी बुरू पहाड़, जंगल की आबादी चुप। चुप है हिरन शेर सियार। धूल धुआं गहरे बादल, धूल धुआं गहरे बादल। वन बीच मशीनों का दल, हो हल्ले में गुम कलरव। पीले पड़े हरित पल्लव, काप रहा निर्झर का जल। शेष मौन मन में केवल, चहचहाते वन पाखी चुप। चुप है हाथी की चिघाड़, जंगल चुप है नदियां चुप। चुप है टुंगरी बुरू पहाड़, जंगल की आबादी चुप। चुप है हिरन शेर सियार। महुआ सखुआ करम पलास,
महुआ सखुआ करम पलास, छोड़ रहे जीने की आस। मांदर ढोल नगाड़े चुप, अखरा के रखवाले चुप। भय भीत भालू के बच्चे, तेतर टोली वाले चुप। डर दाह घुमकुड़िया चुप, चुप है जंगल की ललकार। जंगल चुप है, नदियाँ चुप, चुप है टुंगरी बुरू पहाड़। जंगल की आबादी चुप, चुप है हिरन शेर सियार। अगली कविता का शीर्षक है शिशिर वसंत का पिता है। वसंत शिशिर की अंगुली पकड़कर आता है। वसंत शिशिर की अंगुली पकड़कर आता है, किसी नन्हे शिशु की तरह, जो आता है अपने पिता की अंगुली थामे गांव के बाजार में पहली बार। शीत की अभद्रता और लंबी ठंडी रातों की रुक्षता को शिशिर सहता है स्वयं कि बसंत के दिन भरे हों बहार से। शीत की अभद्रता और लंबी ठंडी रातों की रुक्षता को शिशिर सहता है स्वयं कि बसंत के दिन भरे हों बहार से। शिशिर अपने हिस्से के फूल लंबे कोट की जेब से निकाल खोस देता है वसंत की कमीज में, जिसके रूप रंग और प्रफुल्लित खुशियों की महक से दमकता है वसंत का मुख। शिशिर वसंत का पिता है। शिशिर वसंत का पिता है जो अपने बच्चे के लिए भविष्य के मार्ग प्रशस्त करता है। शिशिर वसंत का पिता है जो अपने बच्चे के लिए भविष्य के मार्ग प्रशस्त करता है। इसके बाद आइए पुनः प्रेम की और दो छोटी छोटी कविताएं प्रेम की। दोनों के शीर्षक हैं प्रेम गंध। फूलों के गंध का अपना कोई नाम नहीं होता। फूलों के गंध का अपना कोई नाम नहीं होता, वे जानी जाती हैं उन्हीं फूलों के नाम से। मेरे प्रेम का भी कोई नाम नहीं सिवा तुम्हारे नाम के। मेरे प्रेम का भी कोई नाम नहीं सिवा तुम्हारे नाम के। और अगली कविता पुनः प्रेम गंध कि अगर रहो बहुत देर किसी गंध के साथ, खत्म हो जाती है गंध की अनुभूति। अगर रहो बहुत देर किसी गंध के साथ, खत्म हो जाती है गंध की अनुभूति। खत्म हो जाता है प्रेम का एहसास भी। अगर रहो बहुत देर प्रेम के साथ, खत्म हो जाता है प्रेम का एहसास भी। अगर रहो बहुत देर प्रेम के साथ। प्रेम और गंध दोनों को बचाना जरूरी है। प्रेम और गंध दोनों को बचाना जरूरी है। जरूरी है प्रेम और गंध दोनों में थोड़ी दूरी, थोड़ा अंतराल। थोड़ी दूरी, थोड़ा अंतराल।